एक बड़ा शरारती तोता था जिसने एक दिन रेलवे लाइन पर कीले का दरख्त लगा दिया। वो रोजाना आकर उसे पानी देता और कहता, जल्द फल आएगा। लोग मना करते, मगर वो हंसता और कहता, जहां दिल लगे वही जगह अच्छी होती है। एक दिन तेजी से आती हुई ट्रेन ने दरख्त को टक्कर मार दी। दरख्त जमीन पर गिर गया। तोता उड़ा, करीब आया, दरख्त को देखा और रोने लगा। कहने लगा, मैंने दिल से लगाया था मगर किसी ने मेरी बात न सुनी। काश तुम लोग मुझे लायक और फॉलो ही कर लेते।